सो फ्रेंड्स मेरे पास एक ईयरबड्स है, इसमें एक लेफ्ट हैंड वाला काम नहीं कर रहा है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कैसे इसको सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो काम नहीं कर रहा है इसको चार्जिंग पिन के पास साफ़ कर लेंगे, ठीक है? अगर इससे चार्जिंग के पास साफ़ करने से नहीं होता तो हल्का सा किसी भी नीडल की सहायता से या फिर ब्लेड की सहायता से इसको बाहर निकाल लेंगे, ठीक है? इसको बाहर निकालने के बाद इसको हल्का से साफ़ कर लेंगे किनारे, ठीक? साफ़ करने के बाद दोनों साइड साफ़ करने के बाद इसको पैक कर लेंगे, ठीक? पैक करने के बाद इसको चेक करते हैं, अगर उसके बाद भी काम नहीं करता तो सिंपली आपको कुछ करना नहीं होगा, इसको यहाँ से ऊपर से खोल के इसकी बैटरी को चेंज कर लेंगे। ये वाली बैटरी चेंज करेंगे, उसके बाद सही हो जाएगा।